आज हमारे पास आया हुआ है सुजुकी एक्सेस। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका जो जंपर का बूस है, देख सकते हो, ये इंजन वाला ये आवाज़ कर रहा है। देख सकते हो ये ख़त्म हो चुका है और गड्ढे में जाता है तो खट खट आवाज़ करता है। तो इसे कैसे डालेंगे ये मैं आपको दिखाऊंगा। तो जानने के बने रहिए मेरे चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश पे। तो चलिए पहले तो ये बोल्ट को मैं बाहर निकाल लेता हूँ। चलिए तो अभी हमने 12 नंबर का बोल्ट खोल लिया है। तो देख सकते हो इसका बुशिंग ख़राब हो चुका है। इसका बॉडी हम निकालेंगे बुशिंग की। ये मैंने परचेज़ किया है बुश, ये होंडा का है। ये कुछ 20 या 21 रुपये के आजू बाजू है। तो हम इसे लगाएंगे इसके अंदर। पहले इसे निकालते हैं तो मैं दिखाता है कैसे बाहर निकलेगा आपको। चलिए तो हम पहले ये बुश की साइज़ का ये बॉक्स बना ले लेते हैं। 13 नंबर का है, देख सकते हो आप। ये अंदर जा रहा है, ये इससे ओवर साइज़ का नहीं है, ये बुश की साइज़ का ही है, उससे थोड़ा सा छोटा है। तो चलिए इसे हल्का सा ठोकेंगे। देखिए ये बुश बाहर निकल चुका है, ये बॉक्स बना हमारा बाहर आ गया है। अब ये जो बुश लिया है हमने नया वाला, उसे हल्का सा लुब्रिकेशन करके इसको प्रेस करेंगे। हल्का हल्का ऑयल लगा देते हैं दोनों साइड। अब हमें बुश से बड़ा वाला लेना है, जो 14 नंबर का बॉक्स बना है मेरे पास। तो इसे लगाएंगे यहाँ रख कर, इसे सेंटर में रख के ठोकना है, क्रॉस ना जाए, ध्यान रखें। ये सेंटर में आ जाए तो इसे प्रॉपर लगा दीजिए। देख सकते हो ये प्रॉपर प्रेस हो चुका है। ये ज़्यादा बाहर भी नहीं जाना चाहिए, प्रॉपर अपने लेवल में ही आना चाहिए। तो आपकी भी एक्सेस में अगर इस टाइप का प्रॉब्लम हो तो मैंने दिखाया, इस तरीके से आप इसका रियर शॉकर का बूस्ट चेंज कर सकते हैं। अब इसे हम कस देंगे और ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश। थैंक यू वेरी मच।